हेलो एवरीवन, वेलकम टू इजी लर्निंग विद पूजा। नर्सरी क्लास में हम जब भी बच्चों को अल्फ़ाबेट्स लर्न करवाते हैं तो उन्हें सिंपल ABC से इंट्रोड्यूस नहीं करवाया जाता, बल्कि उसके साथ इनकी साउंड्स से भी इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। एंड दीज साउंड्स आर वेरी इंपॉर्टेंट टू मेक स्पेलिंग्स ऑन सेकेंड स्टेज, यानी UKG क्लास में। और इन साउंड्स के बिना बच्चा स्पेलिंग बना ही नहीं सकता और ना ही लर्न कर सकता है। और ये जो हैं कौन कौन से साउंड्स होती हैं वो आज मैं आपको बताऊंगी। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। ए एप्पल, बी बॉल, सी कैट, डी डॉल, E egg, F for fan, G got, H hut, I ink pot, J jug, K kite, L loin, M monkey, N nest, O orange, P parrot, Q queen, R rat, S sun, T tap, U umbrella, V van, W watch, X-ray, Y yak, Z zebra.